इधर इधर ना, इधर डालो, इधर डाल दे तो घूमता है। पूरा निकालेंगे उसको। दोनों आदमी पकड़ के हाफ हाफ करो इधर। इधर तो आता आता दोसर साइड चेंज कर आ जाओ पकड़ो। ए उधर फोन सब सर गिरे से गया। अच्छा से उठाओ ना, वो क्या गया वो सील है उसका बराबर, नहीं तो सील भी लाना पड़ेगा। पलटी करो। अच्छा है प्रॉब्लम कर ले हो वो देखिए जो ग्रीसिया वाला अंदर है ना, इसे वो मशीनवा तो नहीं है, बाहर है से अंदर है। अभी आराम से हो रही तो हाँ बेल्ट लाइन पे बड़का ग्रीस में ना रहे तो ऐसे रहो, साथ में रहो अलग अलग ఇప్పలేదన్న ఇప్పటి వరకు నేను గ్యారేజ్ లో కొట్టిపోయినా సెట్ చేసిపోయినా గిరీష్ नहीं मारना डायरेक्ट స్ప్రింగ్ తిప్పితే ఇది ఎక్కించి ఇంకా సీలు మళ్ళీ లోపల దొరుకుడే अक्षय है ना। बार बार सील अच्छा है पर ये इसमें ग्रीस नहीं आया ना। सीटिंग करना जो सीटिंग करना అనిపిస్తుంది నాకు లేకపోతే బ్యాటరీ బ్యాక్ तो फिर దానా అయితే అనిపిస్తుంది మళ్ళీ संजय क्या कर रहा तू जो ना खोना ग्रीस मार। हां इसने సీలు బాగానే ఉంది మంచిగా డస్ట్ సీల్ साबुन से धो ले हाथ धो సీల్ కు పోయింది हैं हो गया। అంటే सीटिंग करने ఉండాలి ఆపరేటర్ सीटिंग करने ఉండాలి ए उधर होगा डीजल डीजल मारो చూడు ఒకసారి తెగి కనిపించింది నాకైతే लाना डीजल लाना డీజిల్ डीजल से मारे तो तुरंत साफ होता ना। ज़्यादा बहुत चला गया। स्पार्क व्हील देखो जी एक बार, स्पार्क व्हील भी कल नहीं देख लिया मैं चला गया वोल्ट ही नहीं उसमें आता कैसे फिर कट गया, नया वाला डालना पड़ता है। क्या अभी चलते नहीं चलते चले तो फिर बोल्ट मार देता है ये सब में। देखो इधर क्रैक आ गया ना टोटल, ऐसे चलता। వోల్ట్ దగ్గర వాళ్ళ దగ్గర టాక్లు వచ్చినాయి गिरीश हो गेलो दुयो के ना एगो पीने खलवा के मार दो दुयो में से बूम में भी मार दे संजय जिम रेडी करना। खाना खूब टाइट होंगी तो खा गए ये दो तनी और कुटर लग गया। खा जी चलो वो घूम गया ऐसा ही ओ गाड़ी बैठ गया हो ना, चालू करना है। बनी साड़ी आला दाने तो ऊपर मारो संजय एक बार उठाओ गाड़ी। ये खाना नहीं का है नहीं खाए इधर है इधर तो देना। हाँ हो जाता है अंदर अंदर लगाओ। बढ़ गया మీ బండి ట్రాకులు బాగానే ఉన్నాయి ये बने ना वाले ఇంకా దీంట్లో ఏమో ప్రాబ్లం ఉన్నాయా మషిన్ चलो वो गाड़ी का ऑपरेटिंग है स्लो ना आइल मत ओके అట్లానే हां ఆయిల్ తెచ్చి అట్లానే मशीन लेके तू जो वॉश करो मशीन लेके बात करें तो कहीं पर हुआ पैदल जी फिर हमें हैं पैदल जी भी तो हमने छोड़ देते ना फिर यही दे रिटर्न हेलो बोल यार हटाओ नहीं गिलो अभी अभी तो राजू फोन कर ले रहा ना ये खोल के डालेंगे, ऐसे डाल देंगे। ऐसे डालेंगे टच होता ना उधर नहीं होता टच होता हो सकता। भाग से ना फिर ऐसे दबा के खींचता तो टूट जाता।
कितने का पड़ रही 18-19 या 20-22 का वो लगता पदम पर बकेट वो पूरा निकालना है जरूरत है पाला उठे पाला इसको अंदर ग्रीस भी नहीं है एयर रहता ना वो भी एयर भी बाहर आता है मारो सुत्ती से ऐसा पूरा चप जाता है तो नहीं खोले वही मुश्किल करता है तो थोड़ा भी नहीं पकड़ हाँ ग्रीस है तो पहले दूसरा प्रोडक्ट चल रहा है नहीं इसके अंदर एयर बन गया ना एयर की वजह से वो बाहर नहीं आ रहा है बिटूरा जिसको देखो देन की अंदर में लगाना पड़ता ना फिर अंदर के लिए छोड़ दो वो बना दो उसमें ही जाता है लोड पड़ने के बाद धक्का एक ही पेड़ जाती लो डालो डालो लगा दिमाग डोला ना वैसे शरीर से नहीं जा रहा है उधर लगेगा बीच बकेट में ट्रैक प्रॉब्लम भी नहीं है वो मेटल में चल रहा वो क्या बोलते हैं वो चेरोवर को मालूम है हाँ तलार उसमें चल रहा ट्रक गिरा ऐसे चल रहा वो लोग సింగల్ తొడిగిచ్చేసి కమలేసి సింగల్ చెడవు